जी प्यारे दोस्तों, अगर आप बनाना चाह रहे हैं कराची चिकन बिरयानी तो ये रेसिपी आपके लिए है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शेफ़ नूर हसन। आज की ये चिकन बिरयानी इतनी मज़े की होगी, आप एक दफ़ा खा लेंगे आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। ये रेसिपी 2 किलो चिकन बिरयानी की है, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चलें बनाना शुरू करते हैं। जी प्यारे दोस्तों, यहाँ पे हम ले लेंगे एक प्यारी सी कढ़ाई जिसके अंदर शामिल करेंगे हाफ़ लीटर के करीब कुकिंग ऑयल। ये रेसिपी आप घी के अंदर भी बना सकते हैं। और हाफ़ केजी कटे हुए प्याज वो शामिल कर देंगे, प्याज़ों को ब्राउन करेंगे और हाफ़ प्याज हम निकाल लेंगे बाहर और हाफ़ प्याज के अंदर पेस्ट शामिल करेंगे। 10 से 12 जब लहसुन के 2 से 3 इंच अदरक का टुकड़ा, इन दोनों चीज़ों का मिक्स पेस्ट बनाएंगे, शामिल कर देंगे और अच्छी तरह बनाई करेंगे। ये है हमारे पास चिकन 2 केजी। इसको हमने प्याज़ों और मसाले के साथ अच्छी तरह बुनाई करना है और इसके अंदर शामिल करेंगे 1.5 पाव के करीब चॉप किए हुए टमाटर। और यहाँ पे हम शामिल करेंगे 50 ग्राम इमली और 50 ग्राम आलू बुखारा और 4 से 5 अदद साबुत लौंग। ये चीज़ें हमने शामिल कर देनी है और कुछ खुश्क मसाले शामिल करेंगे। 2 टेबलस्पून नमक, 3 टेबलस्पून कुटी मिर्च, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर और 1 टेबलस्पून सफ़ेद ज़ीरा साबुत। ये सारे मसाले हमने शामिल कर देने हैं और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम ले लेंगे 1.5 पाव के करीब दही और इसके अंदर शामिल करेंगे 1 पैकेट बिरयानी मसाले का। अच्छी तरह दही के साथ इसको मिक्स करेंगे और उसी चिकन के अंदर हमने शामिल कर देना है और फिर से हमने मिक्स कर देना है और 10 से 12 सब्ज़ मिर्ची चॉप किए वो अभी शामिल कर देने हैं। अगर आप स्पाइसी बिरयानी बनाना चाहते हो ये रेसिपी ज़रूर फॉलो करें। और 5 से 6 लेमन का रस निकाल के वो भी शामिल कर देंगे और 2 टेबलस्पून हमने सफ़ेद सिरका शामिल कर देना है। और ये है 3 टेबलस्पून नमक और 2 से 3 बादियाने के फूल। ये हमने गर्म पानी के अंदर शामिल कर देने हैं। पानी को जिस वक्त उबाल आना शुरू हो जाए उस वक्त हमने ये बासमती चावल हमने शामिल कर देने हैं और उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। चावलों को आपने 90% उबाल कर लेना है। ये चेक करें, तकरीबन 90% चावल हमारे उबाल हो चुके हैं। अभी हम बड़े पतीले के अंदर तय लगानी शुरू करेंगे। सबसे पहले हमने जो कौरमा तैयार किया उसका ऑयल शामिल करेंगे इस पतीले के अंदर और फिर हमने चावल शामिल कर देने हैं और फिर हमने कौरमा शामिल कर देना है चावलों के ऊपर। यह कराची के मशहूर तरीन चिकन बिरयानी आपके साथ रेसिपी शेयर की जा रही है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। गार्निश करेंगे प्याज सब्ज़ धनिया से। अगर आपके पास पुदीना है तो वो भी शामिल कर लें और फिर से हमने कौरमे की तय लगा देनी और फिर हमने ऊपर चावलों की तय लगा देनी है। आपने कोशिश करनी 3 से 4 तय ज़रूर लगाएं, फिर हमारे चावल अच्छे बनेंगे। और कलर फूड का इस्तेमाल करेंगे और प्याज से गार्निश कर देंगे, सब्ज़ धनिया शामिल कर देंगे और कटे हुए लेमन शामिल कर देंगे। ये दम लगा देंगे हम। 2 से 3 मिनट आग को आपने रखना है तेज़ और उसी के बाद आपने आग को कर देना है स्लो। 5 से 6 मिनट, टोटल 20 मिनट गुजरने के बाद चिकन कराची बिरयानी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और प्यार से कमेंट आपने ज़रूर करना है। फिर मिलते हैं एक नई और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।